बोलो बालिकी। कोई एक लड़का था, वो मेरे से भी रिलेशन में रहता और मेरी लड़की से भी। तो गुरुजी, मैं थोड़ी देर पहले लड़की को मैंने डांटा था, तो उसमें मैं भी गुनहगार हूँ क्या? तो वो लड़के से आपने संबंध क्यों बना लिए? मैं बता तो रही हूँ, मेरे पति जो जेल में चले गए थे। अरे जेल चला जाएगा पति तो पत्नी दूसरे संबंध बना लेगी। नहीं, मेरी मजबूरी ये थी कि कहने को मतलब तो रिश्तेदार भी था वो। मैं रिजाइन कर रहा हूँ भाई, मेरे को बाबा नहीं बनना।